दोस्तों, क्या आपने कभी सोचा है कि अगर ट्रेन के ड्राइवर को नींद आ जाए तो क्या होगा? अभी ज़्यादातर लोग सोच रहे होंगे कि इसका एक्सीडेंट हो जाएगा, मगर मैं आप लोगों को बता दूं कि इसका एक्सीडेंट नहीं होगा, क्योंकि ट्रेन के इंजन के अंदर विजिलेंस कंट्रोल नाम एक डिवाइस लगी होती है, जो कि हर वक्त ये नोटिस करता रहता है कि अगर 1 मिनट के अंदर ट्रेन का ड्राइवर ना तो कोई ब्रेक लगाए, ना स्पीड बढ़ाए और ना कोई हॉर्न बजाए, तो ट्रेन के ड्राइवर के पास 72 सेकंड के अंदर एक ऑडियो बेस्ड नोटिफिकेशन आता है, जिसको इसने एक बटन प्रेस करके ऑफ करना होता है। इसके साथ साथ अगर ड्राइवर इस बटन को प्रेस नहीं करता तो ट्रेन के अंदर ऑटोमेटिकली खुद ब खुद ब्रेक लगना शुरू हो जाते हैं और 1 किलोमीटर के अंदर अंदर ट्रेन खुद ब खुद रुक जाएगा। वीडियो पसंद है तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर दें।